हाउ द स्पीड ऑफ साउंड वेरीज विद टेम्परेचर, ये हेडिंग है। या प्रूव दैट और शो दैट कि वी टी जो है वो किसके इक्वल होता है, वी नॉट प्लस 0.61 टी के इक्वल होता है। तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट थिंग इज, यहां पे हम ऐसे लिखते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड इन एयर डिपेंड्स अपॉन दी टेम्परेचर, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है। टेम्परेचर ऑफ द एयर लिख देते हैं, टेम्परेचर ऑफ द एयर। इफ द टेम्परेचर of air increases then speed of sound will also increase, ठीक है। and if the temperature of air increases then speed of sound will also increase, then speed or velocity, speed of sound also, speed of sound also increases, speed of sound also increases, and it has been found that experimentally, it has been experimentally found that for each 1 degree, और ऐसे लिख देते हैं, for each 1 degree centigrade rise in temperature, it has been experimentally found that for each 1 degree rise in temperature, the speed of sound increases, the speed of sound increases by 0.61 मीटर पर सेकेंड से स्पीड ऑफ साउंड बढ़ जाता है, या 61 सेंटीमीटर पर सेकेंड। अब इसको हमने नेक्स्ट प्रूव करना है, तो नेक्स्ट हेडिंग दे देते हैं प्रूफ की। इसी को हमने प्रूफ अप करना है। तो इसको हम ऐसे स्टार्ट करते हैं कि लेट वी नॉट इज द स्पीड ऑफ साउंड एट टेम्परेचर टी नॉट। फर्स्ट पॉइंट ऐसे लिखते हैं, लेट वी नॉट, ठीक है, लेट वी नॉट इज द स्पीड ऑफ साउंड at temperature T नॉट, और टेम्परेचर अभी हमने सेंटीग्रेड में लिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट, लेट V रिप्रेजेंट द स्पीड ऑफ साउंड, लेट V, सिंपल अगर V लिखा हो या VT लिखा हो, इज द speed of sound at temperature T, पहले था VT लिख देते हैं इसको, चले कि जब शुरू में टेम्परेचर T नॉट है, 0 डिग्री है, ठीक है, तो उस टाइम स्पीड जो है वो V नॉट है। और जब टेम्परेचर 0 से इंक्रीज हो गया, 10 डिग्री हो गया, 20 हो गया, तो उस टाइम स्पीड जो है वो VT हो जाएगी, ठीक है। और अभी हमने लास्ट में प्रूव किया था कि देन वी हैव, ऐसे लिख देते हैं, देन वी हैव, हमने एक रिलेशन
टेम्परेचर वाले फैक्टर में प्रूव किया हुआ है कि V जो है V इज इक्वल्स टू, क्या रिलेशन आया था हमारे पास, कांस्टेंट, स्क्वायर रूट और T आ जाता है। टेम्परेचर पे डिपेंड करता है ना स्पीड ऑफ साउंड। तो अगर V नॉट है बच्चे, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, T नॉट ले लेंगे सेम। और अगर V था टेम्परेचर स्पीड होगी, तो उस टाइम ऐसे लिख देते हैं कांस्टेंट स्क्वायर रूट T टेम्परेचर। मतलब जब टेम्परेचर T नॉट है तो स्पीड हमारे पास V नॉट होती है, और अगर टेम्परेचर T नॉट से चेंज होके V नॉट हो जाता है तो फिर हमारे पास स्पीड भी V नॉट से चेंज होके VT हो जाएगी। अब इन दोनों को अगर हम डिवाइड कर दें, इसको इक्वेशन चले हम 1 कह देते हैं, this is our equation number 2. Now dividing equation 1 and 2, dividing equation 1 and 2, so V naught या VT को हम ऊपर रख लेते हैं, डिवाइडिंग इक्वेशन 2 by 1 करें क्योंकि हमने वो VT फाइंड करना है ना। डिवाइडिंग इक्वेशन 2 by 1, ठीक है। तो हम 2 वाली को पहले रख लेते हैं और 1 वाली, उससे कोई ऐसा सच फर्क नहीं पड़ता, फिर भी आपको सब्जेक्ट तो उसको ही बनाना है ना। तो इसलिए मैंने VT को न्यूमरेटर में रखा है और V नॉट को डाउनवर्ड डिनोमिनेटर में। तो वी हैव, यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर रूट में दोनों का कॉमन ले लेते हैं बच्चे, तो ऊपर हमारे पास आ जाएगा T और नीचे आ जाएगा T नॉट। नेक्स्ट इज, यहां से दिस इज आवर इक्वेशन नंबर 3। अब टेम्परेचर क्योंकि सेंटीग्रेड में है, नाउ इन्हीं टेम्परेचर्स को हम केल्विन में कन्वर्ट करते हैं। तो नाउ कन्वर्ट द टेम्परेचर इनटू केल्विन, वी जस्ट, हमें पता है सेल्सियस से जब आपने केल्विन में कन्वर्ट करना होता है तो 273 आप क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो ये ऊपर वाला जो टेम्परेचर है T सेंटीग्रेड में बचे, इसमें भी हम 273 क्या कर देते हैं, ऐड। और जो नीचे वाला टेम्परेचर है वो तो हमने 0 सेल्सियस लिया हुआ था, 0 डिग्री था ना, और इसमें भी हम 273 क्या कर देते हैं, ऐड अप कर देते हैं। मतलब टी वाले में भी हमने 273 ऐड कर दिया और नीचे तो 0 डिग्री था, उसमें भी हमने 273 ऐड कर दिया ताकि टेम्परेचर जो है वो केल्विन में कन्वर्ट हो जाए। तो बच्चे नेक्स्ट, वी टी ओवर वी नॉट एज इट इज, और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि टी डिग्री सेंटीग्रेड प्लस 273 डिवाइडेड बाय 273 नीचे रह गया और इसकी पावर स्क्वायर रूट का मतलब 1/2। अब अगर हम 273 को हर एक के नीचे अलग अलग स्प्लिट कर दें तो ये हमारे पास रिलेशन बन जाएगा टी डिग्री सेंटीग्रेड ओवर 273 प्लस 273 ओवर 273, और इसकी पावर आ जाएगी 1/2। वी टी ओवर वी नॉट, और 273 बचे कैंसिल हो जाएंगे, 273 ओवर 273 कैंसिल, सो वी हैव जस्ट 1 प्लस टी डिग्री सेंटीग्रेड डिवाइडेड बाय 273 और इसकी पावर आ जाएगी 1/2 आ जाएगी। ठीक है, अब हम इसको क्या करते हैं, बाइनोमियल एक्सपेंशन लगा देते हैं इस पे पहले। और बाइनोमियल एक्सपेंशन हमने लैप्लेस करेक्शन में भी अप्लाई की थी, और वो क्या होती है कि सिंपल आप याद रखें, मैं फिजिक्स में हमने पावर को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई कर देना है, जस्ट एक्सपेंडिंग बाय अप्लाइंग, ऐसे लिख देते हैं एक्सपेंडिंग
expanding right hand side equation by binomial expansion. एंड बाइनोमियल एक्सपेंशन जस्ट आप याद रखने का तरीका ऐसे याद रख लें आप कि पावर इज मल्टीप्लाई विद द सेकंड टर्म प्लस पावर को हम सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 2 मल्टीप्लाई बाय 273 आ जाएगा। नेक्स्ट बचे इसी में हम इसको फर्दर रीअरेंज करते हैं। सो वी हैव v speed of sound at any temperature T, v naught is the speed of sound at 0 degree centigrade, so T1 plus T naught T degree centigrade 273 into 2 546 होता है, ठीक है। और यहाँ से आप v नॉट को इस साइड पे शिफ्ट कर दें, सो Vt is equals to V naught 1 plus T degree centigrade into 546। अब जस्ट ब्रैकेट को ओपन करें, सो Vt is equals to V naught plus V naught into T 0 degree centigrade ओवर 546। V naught जो मैं कह रहा हूँ ये है स्पीड ऑफ साउंड एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड, लिख देते हैं यहाँ पे एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड वी हैव द स्पीड ऑफ साउंड इज 332 मीटर पर सेकेंड। पुट अबव, ये वैल्यू हम ऊपर पुट कर देते हैं, पुट अबव, सो Vt इज इक्वल्स टू V नॉट प्लस 332 इस जगह पे ओवर 546 एंड T 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो बच्चे हमारे पास अब वैल्यूज आप इसको डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आंसर आएगा V नॉट इज स्पीड ऑफ साउंड एट 0 प्लस 0.61 T डिग्री सेंटीग्रेड। So this is the relation that shows that with every 1 degree rise in temperature the speed of sound increase by 0.61. This shows that क्या शो कर रहा है, with the speed of sound increases, the speed of sound increases by कितने से इंक्रीज होगा, 0.61 से मीटर पर सेकेंड फॉर ईच 1 डिग्री सेंटीग्रेड, फॉर ईच 1 डिग्री सेंटीग्रेड rise in the temperature. Each 1 degree rise, for each 1 degree rise in the temperature. And why the temperature rises, so the speed of sound will also increase? It is because with rise in temperature air molecules have more energy, ठीक है। इसका अगर आप रीजन, अगर आपसे कोई पूछे रीजन दे व्हाई द स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीजेस विद राइज इन टेम्परेचर, तो इसका रीजन क्या होगा, द एयर molecules have more energy at higher temperature, which means they vibrate faster, which means
they vibrates faster. This allows the sound waves. So this allows the sound waves to also travel to also travels. This allow the sound waves to also travels faster because they are propelled, because ऐसे लिख देते हैं, because they are propelled by collision between the molecules. This is the reason why the speed of sound increases with the rise in temperature. So these are the factors on which the speed of sound depends. Okay.